जोड़कर जो खरा साहब से ऐसा ठीक नहीं है साहब, बिल्कुल गरीब आदमी को रात को चैन भी नहीं आते, बच्चे जरा जरा से कहाँ जाएंगे जी। अगर यहाँ पे बुलडोजर चलता है वो मकानों के ऊपर नहीं चलेगा, पब्लिक के ऊपर बुलडोजर चलेगा पहले। अखबार में बसे बसाए रहे, हम कहाँ जाएंगे, वही है हमारा तो तड़े बीर। सरकार देखो जब तक क्या रही अच्छी सरकार है, गुंडागर्दी हमारी इधर बहुत थी, सब खत्म हो रही, लेकिन ये गरीब आदमी है, तुम्हें बताओ बेचारे रह रहे। इतने तो बच्चे मर जाएंगे, हमारे बहुओं का भी उस दिन तक बीमार हो रही, मेरी दो बहू है बीमार हो रही, जड्डे बुखार ये सुनकर कहाँ अपने बच्चों को लेकर जाना जी। खबर देख रहे हैं आप दोस्तों, आपको पता होगा कि जिला शामली के 32 गांव में बुलडोजर एक्शन की बात चल रही है। इस वक्त मैं अकबरपुर सुनेटी गांव में मौजूद हूं। यहाँ भी लगभग बहुत सारे लोगों को नोटिस आए हैं। दरअसल बताया जा रहा है कि 300 बीघा जो ज़मीन है वो वन विभाग की ज़मीन है। इस वक्त इनके हाथ में नोटिस है। एक बार मैं इनको आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ कि आपके द्वारा ग्राम अकबरपुर सुनेटी, तहसील कैराना, जनपद शामली में स्थित उत्तर प्रदेश वन विभाग की भूमि खसरा संख्या 221 में अवैध रूप से भवन निर्माण किया गया है। आपको अवगत कराना है कि वन भूमि पर अतिक्रमण कर भवन निर्माण कोई भी गैर वाणिज्यिक कार्य किया जाना 1927 की धारा 63 के अंतर्गत संज्ञेय दंडनीय अपराध है। अतः आपसे अपेक्षा की जाती है जिस स्थल पर आपके द्वारा भवन निर्माण किया गया है उक्त स्थल के अभिलेखों को 10/10/2025 समय 11 बजे मेरे कार्यालय में उपस्थित होकर अपनी स्थिति को स्पष्ट करें। क्या नाम है आपका? मेरा नीटू कश्यप है जी। तो ये नोटिस कौन सी तारीख में आया? ये तारीख से तो इसमें क्या नाम 9वें महीने में भेजा गया था और इसमें टाइम भी नहीं दिया गया हमें। अगर हम अपना पक्ष भी रखते हैं वहाँ पे ऑफिस पे जाकर मकान कहाँ है आपका? मकान ये मेरा पीछे ही मकान है। एक बार दिखाइए, ये इनका मकान है, दो मंजिला बढ़िया मकान बना हुआ है। इस मकान पे भी नोटिस आया है, वन विभाग की भूमि इसको बताया जा रहा है। क्या बोला गया है? बोला गया है कि इसमें टाइम दिया गया है 15 जनवरी से 17 जनवरी और सुनेटी का है 19 से 23 जनवरी। इसमें हमें कोई भी टाइम, पहली बात तो यहाँ पे कोई वन विभाग है नहीं, वन विभाग गाँव से बाहर हो सकता है। हमारी यहाँ 4 पीढ़ी गुजर गई, हमारी 3-4 पीढ़ी यहीं रहती आ रही है। वन विभाग की यहाँ पे कोई जमीन नहीं इस तरह की। ये सारी अधिकारियों की कारिस्तानी है जो इस तरह के नोटिस दिए गए यहाँ पे इस तरह। क्या कोई जनप्रतिनिधि है, सांसद यहाँ से एक राशन है, कोई जनप्रतिनिधि आपके पास आया मिलने के लिए? हाँ जी, मिलने के लिए आए यहाँ पे। उन्होंने भी आश्वासन दिया है कि यहाँ कोई वन विभाग नहीं था। हमने बड़े बड़ों के पावर ढीले कर दिए। हमारे उनके भी बड़े यही बताते हुए आए, वे हमारे साथ में है। वैसे आपका क्या नाम है? कार्रवाई कर रहे हैं। रामफूल है जी। आपको भी नोटिस आया है? हाँ जी, ये रहा जी। अच्छा, हाँ जी। तो कब से रह रहे हैं आप यहाँ पे? जी हमारे तो बाबा दादा जी 5-7 पीढ़ी गुजर ली जी। आजादी से भी पहले बताया बाबा दादा रहते से हत्या लग रही। हाँ जी। तो वन विभाग की जमीन बताया जा रहा है, किसी ने बताया कि ये जमीन पहले वन विभाग की? नहीं जी, यहाँ किसी ने भी जी बताया नहीं, हमारे बाबा दादा ने भी कि यहाँ से वन विभाग की कोई जमीन है। हाँ जी। और जो वन विभाग की जमीन होती है बचती है। हम तो यहाँ कम से कम 10 पीढ़ी गुजर ली। 10 पीढ़ी? हाँ। और जो हमारे तो कोई बताया था, हम यहाँ रही नहीं थे। हाँ। आपका क्या नाम है? नरेश जी। तो नरेश जी कब आया नोटिस? इसी तारीख में आया जी, 10वें में। तो आप भी यहाँ शुरू से रह रहे हैं? हाँ जी, बाबा दादा उरे ही गुजर गए, हम तो जाकत है उनके। हमने तो आज लोग जिक्र नहीं सुना कि भाई मान लो आज लोग वो वन विभाग है यहाँ गांव तबैर जंग आया था वहाँ वजू की तुपड़ी। तो जैसा बुलाया गया आप लोग गए कागज वगैरह लेके कई ऑफिस में? हाँ जी, नीटू अर्जा हो जाए, भाई अर्जा हो जाए, गए दिल्ली भी गए। हाँ। तो योगी जी से क्या अपील करना चाहेंगे? बच्चे हैं तो योगी जी से क्या अपील करना चाहिए? योगी जी से यही अपील करना चाहिए कि गरीब आदमियों के साथ ऐसा ना किया जाए। हाँ जी। गरीब आदमी मर्जी कहते हैं कोठे बना रखे और यही हमारे पे छूट के हम कहाँ जाओगे? हमारे तो क्या पता। 75 लाख रुपए बजा लगाए 50 साल में बजा कहाँ लेके फिरेंगे हम अपने बर्तन लिए। अगर यहाँ पे कोई वन विभाग की भूमि थी तो सरकार यहाँ पे सरकारी योजना दे क्यों रही है? ये इंदिरा आवास बना हुआ है सरकार की तरफ से, शौचालय बने हुए हैं जिनको भी नोटिस भेजे हुए हैं। क्यों बिजली कनेक्शन दिया हुआ है, पानी कनेक्शन क्यों दिया गया है, सरकारी मकान दिए गए आवंटित किए हुए हैं, यहाँ पे शौचालय दिए हुए हैं। सरकारी योजना सरकार दे क्यों रही है अगर वन विभाग की कोई यहाँ पे भूमि थी? कितने लोगों को नोटिस आया? लोग यहाँ पे गाँव में 32 लोगों को नोटिस है और अभी भी बता रहे कि और लोगों को भी आएगा। आपका क्या नाम है? मोहम्मद सरवर है जी। तो सनवर जी आपको भी नोटिस आया? हाँ जी, नोटिस आ रही है। तो कब आया? सेम तारीख में सबको 1 तारीख में आया था जी। तो आप कब से रह रहे हैं यहाँ पे? हम तो जी यहाँ हमारे बाबा के बाबा रहते हुए आए और गम भी लग रहे हैं। तो बस ये नोटिस की वजह क्या मान रहे? कह रहे कि वन विभाग की जमीन है।
तो वन विभाग की जमीन होती थी, यहाँ सरकारी सिस्टम मिल रहा सारा ही, तो वो तो नहीं मिलना था ना। अगर वन विभाग की जमीन होती यहाँ से टंकी लगवा दी पानी की, वह वैसे लगवा दी। वन विभाग की जमीन में कौन टंकी लगवा पानी की? जो सरकारी सुविधा है सारी सुविधा मिल रही है यहाँ से। अगर वन विभाग की जमीन में हम आके पढ़ते यहाँ से वन विभाग की जमीन में, तो सरकारी सुविधा क्यों देती सरकार? पहले कहाँ गई थी सरकार? जब यहाँ से सारी सरकारी सिस्टम दे रहे थे, सरकारी वो सुविधाएं, सरकारी सब कुछ सरकारी मामला रहता गांव में। पहले भी तो यही थी सरकार, पहले भी तो वन विभाग यही था। क्या वन विभाग ये भी आया हो? पहले तो वन विभाग होगा, जब पहले इसकी वन विभाग की जमीन थी यहाँ पे, और वन विभाग वाले पहले भी होंगे यहाँ पे। तो अब ये बोल रहे हैं कि यहाँ सब वन विभाग का है सिस्टम, ये उठाओ यहाँ से भागो, सारा सिस्टम इसी में ले दिया। कोई जन प्रतिनिधि आया आपकी मदद के लिए? हाँ, मिलने के लिए आए यहाँ पे। एक रसन आई, चौधरी का रसन, तो उन्होंने क्या आश्वासन दिया गया? बोला था कि कुछ ना कुछ तो होगा ही, आपकी पूरी जब तक चलेगा। पहले हमारे ऊपर चढ़ेगा, बाद में आप लोगों का ऊपर चढ़ेगा। देखो भाई साहब, जनता मैं बता रहा हूँ आपको, चलो प्रतिनिधि तो आती ही है, सांसद भी आए, इकरा जी भी आई है, विधायक जी भी आए हैं। बाकी अगर यहाँ को रात को 2 बजे बुलडोजर चला दिया तो कौन तो यहाँ सांसद मिलेगा, कौन विधायक जी मिलेंगे? योगी जी से यही अपील है कि गरीब पब्लिक है यहाँ पे, कोई इतने बड़े अमीर ज़्यादा नहीं है कि यहाँ बुलडोजर का काम ये चलाया जाएगा। अगर योगी जो कराना है तो इनको जगह दो ना। पहले सरकार क्या नहीं कर सकती? क्या नहीं है सरकार के हाथ में? सब कुछ ये 2017 में पास करा रखा है सरकार ने, आज ही दिखाया क्या? वोट लेके जनता का बीजेपी सरकार बनाने वाले हमें यहाँ आज नहीं दिख रहे क्या? हम वोट लेने के टाइम ही दिखते हैं, हम वोट बैंक जो दिखता है वोट लेने के टाइम ही दिखते हैं क्या? हम बीजेपी सपोर्टर, ऐसी बात नहीं है। योगी जी से अपील है कि बुलडोजर का काम ऐसा यहाँ कुछ न करे, सभी गरीब जनता है। सरकार राज्यपाल को 2 लाइन लगती है लिखने के लिए, कुछ भी कर सकती है सरकार। अच्छा, नोटिस आने के बाद किस तरीके का माहौल है? अजी डर का माहौल है पूरे गांव में, मतलब 7-8 गांव के नाम है इनमें फिलहाल। यहाँ पानी पीना नहीं जी करता, खाना खाना नहीं जी करता। 20 तारीख का नोटिस आ रहा है कि 20 तारीख में खाली हो जाएगा। मेरे भाई का टेक आने था बचा जी, इसमें काफी पैसा लगा बहुत गरीब आदमी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद इरशाद है। तो इरशाद जी, नोटिस आया आपको भी? है? नोटिस आया आपको? जी नोटिस तो यहाँ सब पे आ रहे, सब मरे पड़े, नींद भी नहीं आती लोगों ने रात में। हाँ, कह रहे कि वन विभाग की जमीन है, कब्जा किया हुआ है पहले। कब्जा कहे में कर रखा हमने, बस दुर्दिन तो हमारे बाबा दादा सारे रहते हैं। अरे हमने तो बाप ही बता रहे कब्रिस्तानों की जमीन है, वन विभाग की जमीन। हाँ हाँ, वो कुछ तो कुछ लिख रहे हैं। आपकी उम्र कितनी हो गई? मेरी उम्र होगी कम से कम 55 के 60 के बीच। 55-60 साल में कभी पहले कुछ ऐसा पता लगा किसी से? कुछ भी नहीं, रह रहे शहर मौज ले रहे, कुछ नहीं पता लगा जी, कुछ नहीं। उस दिन नोटिसों का पता लग रहा है, उस दिन तो नींद ही उड़ रही ना, सोए जा बस जी, सिस्टम ही बेकार हो रहा बिल्कुल। इब जिन के भी पूरा का पूरा गांव है यहाँ, तो बताओ कहाँ उजड़ के जाओगे, कहाँ हम रहेंगे, हमारा कहाँ ठिकाना होगा? सरकार मतलब इतनी वो करे, पूरा ही वो बना रखा। पहले इनका कहीं ना कहीं वो बनवाया के जी भी बता देते, वन विभाग की जमीन है, एक फ्लैट बनवा देते इनके नाम का। भाई गरीबी आदमी, इनमें सरकारी वो भी दे रखे, मकान भी दे रखे। ये बताओ तो ये सरकारी मकान बन रहे हैं यहाँ पे मकान, और लैटरिन बाथरूम ये भी दे रखी सरकारी। जब ये सरकारी जमीन थी तो यहाँ पे देना ही था सरकार ने कुछ भी चीज। जब ये बचा रहा जमीन थी, सरकारी अस्पताल की बनवा दिया था यहाँ। वन विभाग की जमीन थी, सरकारी अस्पताल, वन विभाग की जमीन। नोटिस है, सरकारी अस्पताल भी है, सरकारी बोलते हैं कि नोटिस है, हमने को देखा नहीं। ये सरकारी स्कूल है, बोल रहे हैं इसको भी तोड़ेंगे। क्यों सरकारी स्कूल है, पहले क्यों नहीं वन विभाग में आया? क्या कहेंगे चाचा, आपको भी आएगा नोटिस? अजी यहाँ नोटिस सब पे आ रहा है, सबका नंबर आ रहा है, सब जाओगे यहाँ से। और मैं खेल तमाशा दिखा रही हूँ, बच्चों से आटा उट्टा मंगा के अपना उससे गुजारा करता हूँ, और हमारे पे नोटिस आ रहा साहब। तो कई बार से या यहीं से रह रहे हो? यहीं से रह रहे शुरू से। कितने साल से? कई साल हो गए, हमारा बाप दादा यहीं गुजर गया सब। अच्छा जी, आज तक कुछ भी नहीं बात है। तो क्या अपील करना चाहेंगे जो सरकार है फिलहाल, योगी जी की सरकार? अखबार में बसे बसाए रहे, हम कहाँ जाएंगे? वही है हमारा तो तड़ेबीर। सरकार देखो जब तक क्या रही है, अच्छी सरकार है। गुंडागर्दी हमारी इधर बहुत थी, सब खत्म हो रही। लेकिन मैं गरीब आदमी है, तुम्हें बताओ, बेचारे दे रहे। कार्रवाई सरकार नहीं कर रही, वन विभाग कर रहा है, वन विभाग की जमीन है।
वन विभाग अगर सरकार चाहेगी जी भी तो वन विभाग की कार्रवाई होगी। अगर सरकार नहीं चाहेगी वन विभाग की कार्रवाई कौन कर देगा? वो भी तो सरकार ही है कि वन विभाग की कार्रवाई कर रही। सरकार रोको ना वन विभाग वाले को। जब पहले मतलब सरकार ने देखना चाहिए, जब पहले कुछ भी ऐसा वो नहीं था, कोई कार्रवाई नहीं थी। जिस टाइम हम मकान लग रहे थे यहाँ बनान, हमारे बड़ों ने बनाए, फिर आगे हमने बनाए, उन तभी बड़ों तब बनाए मतलब। तो इन्होंने देखना चाहिए था भाई, पहले ही रोक देना चाहिए था भाई, यहाँ पे सरकारी जमीन है या वन विभाग है, पहले ही बनाने नहीं देना था हमको मकान यहाँ पे। तब बताओ यहाँ पे इतने बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं जो उन्होंने लेके कहाँ जाएंगे ये जनता। बस हमारी तो यही अपील है सरकार से, हमने चैन तक खान पीने दो और इतना हमारी जिंदगी हमने जी लेने दो। ठीक है जी, बस हमारी तो यही है जी विनती सी खान भाई की। योगी जी से एक अपील है, ये कोई एक गांव का मुद्दा नहीं है, 32 गांव का मुद्दा है और सभी एकजुटता के साथ होकर हम ये लड़ाई लड़ेंगे। सरकार से ये अपील है कि इन गरीब लोगों को चैन से रहने दें। क्या नाम है भाई? फरमान जी। फरमान जी, नोटिस था आपको? हाँ जी, आ रहा है जी। तो कब से रह रहे हो गाँव में? कह रहे कि अवैध कब्जा है गाँव में। जी बाबा दादा हुए यहीं गुजर गए हमारा तो जी। तो पहले कभी पता नहीं लगा कि वन विभाग की नहीं जी, नहीं ना। कब पता लगा? बस अभी भी नोटिस आए, जब से नोटिस आ रही है जब से पता लग रहा जी। तो किस तरीके का माहौल है नोटिस आने के बाद गाँव में? नींद भी नहीं आती जी लोगों ने जी। अच्छा, आपको भी आया नोटिस? हाँ जी, तो सब पे नोटिस आ रहे। यू पिछले साल ही मकान बनाया, आवास योजना का ही आ रहा। अच्छा, और जी ये जो मकान बनाया आवास योजना में बना, प्रधानमंत्री आवास योजना। हाँ जी, तो इस पे भी नोटिस है? हाँ जी। बता कहाँ जाए इन बच्चों ने लेकर? लैट्रिन बन रही, शौचालय बन रहा है। चलिए एक बार इस मकान को दिखाइए। देखिए, सबसे बड़ी बात ये है कि ये बताया जा रहा है कि ये जो मकान है प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान बनाया है। लेकिन अगर ये प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान बनाया, क्या वन विभाग ने तब नहीं देखा ये मकान बना है? लोगों का यही कहना है कि मकान क्यों बनाया गया। बस हम तो यही दुआ मांगा है कि इसने इस रेडे ने हटाए था पर ही हाँ वन विभाग ने अपना कहीं हो रहा धर ले। अरे बच्चे तो बड़े रहेंगे ना मैं, और ये छोटे छोटे बच्चों ने कहाँ जाएंगे बताओ ले कहीं? सभी जाति है इसमें, कोई सी बात नहीं है, हैं? अच्छा, अगर योगी जी ने ये इस बात का हो अपने हटा ले इसने उल्टा, हम तो हाथ जोड़ के कहते हैं इस बात कुछ ख्याल उसके अंदर रहम हो, उनके अंदर कुछ रहम है हमारे गरीब आदमियों का, तो इस बात को ख़त्म कर दे, बस आगे चला आना। बिल्कुल हम तो हाथ जोड़ कर अर्जी करा साहब उससे, ऐसा ठीक नहीं है साहब। बिल्कुल गरीब आदमी को रात को चैन भी नहीं आते, बच्चे जरा जरा से कहाँ जाएंगे जी, टुकड़े भी नहीं खा रहे। हाँ तो देखो कब तक का टाइम दिया गया आप लोगों को? ये 15 जनवरी से स्टार्ट किया है बरनाऊ के अंदर, 15 से 17 जनवरी और यहाँ पे है 23 जनवरी। सभी गाँवों का अलग अलग अल्टीमेट दिया है, 2-2 4-4 दिन का। अगर यहाँ पे बुलडोजर चलता है वो मकानों के ऊपर नहीं चलेगा, पब्लिक के ऊपर बुलडोजर चलेगा। पहले 32 गाँव की पब्लिक यहीं पे मिलेगी, पहले बुलडोजर उनके ऊपर चलेगा, मकानों पे बाद में चलेगा। यानी ये जो गांव है अकबरपुर सुनेटी है, 25 तारीख तक का समय दिया गया है लोगों को। इसमें 23 जनवरी का है। 23 जनवरी जी, 19 से 23 जनवरी। सरकार कह रही है कि सबका साथ सबके विकास। सरकार यही बात बोलती है हर जगह पे कि सबका साथ सबका विकास। ये देख लो आप ही कैसा विकास हो रहा है यहाँ पे गरीबों के साथ में। कैमरेमैन से कहूँगा एक बार घुमा के दिखाओ इनको, जनता को कितनी है ये बताओ। कहाँ पे जाएंगे सब, कहाँ मरेगी ये दुनिया जाके? तो बताओ, ये छोटे छोटे बच्चे हैं, बताओ इनको ठंड में इतनी इस तरह की ठंड है। 22 जनवरी और 23 जनवरी का टाइम दिया, इनको कहाँ लेके जाएंगे? नहीं रुड़ जाएंगे। अच्छा, एक बात और बताओ, जैसे कहते हैं कि भाई हिंदू मुसलमान करते हैं, तो ऐसा तो नहीं कि नोटिस खाली मुसलमानों को? नहीं नहीं, सब पे है, हिंदू पे भी है और मुस्लिम पे भी है, सभी पे नोटिस है यहाँ पे पूरे गांव में। क्या कहेंगे आंटी? हाँ जी, हमारे तो जी इधर पर हमारे बच्चे को सही सलामत बस ले दो। आपके घर पे भी नोटिस आया है? हाँ जी, हमारे घर पे भी आ रहा। इतने तो बच्चे मर जाएंगे। हमारे बहुओं का भी उस दिन तक बीमार हो रही, मेरी दो बहू है बीमार हो रही, जड्डे बुखार, ये सुनकर कहाँ अपने बच्चों को लेकर जाना जी। छोटे छोटे हमारी पास यही है जी। क्या कहना चाहेंगे योगी जी से? उधर क्या अपील करना चाहेंगे? अगर योगी जी आपकी वीडियो देख रहे हैं तो क्या अपील करेंगे? हम तो जी यही कहा, हमारे बच्चों को बसे रहने दो जैसे बसते आ रहे। अनी पहले बता देता मेरे बच्चे जन कैसे कैसे पैसा लगा इसमें। कब से रह रहे हो आप यहाँ पे? मेरे सास ससुर सब भी मर गए जी, दसरा भी मरा यहीं पर। उसके बाद मेरे बच्चे हम अपना बनाया करायो। पहले कच्चे मकान थे, फिर बच्चों ने भाई हमारे सासू ससुरों ने बनाया, फिर हमारे बच्चों ने भी पाड़ तोड़ के भरा बुरा कर करके कई भरा कर लिए। ये भी हमारे बच्चों ने बनाया जी। ये बच्चों को लेकर जी कहाँ लेकर जावे? नहीं नो बताओ तुम कहाँ जावे?
तो चलिए दोस्तों, ये थे अकबरपुर सुनहटी के लोग। देखे इस वक्त आप देख सकते हैं ज़्यादातर सब मेहनत मजदूरी करने वाले लोग हैं। जो लोग हैं इनका कहना है कि जिस दिन से नोटिस आए हैं ये लोग ढंग से ना खा पी रहे हैं ना सो रहे हैं। इनकी सीधी योगी जी से अपील है कि इनकी तरफ ध्यान दिया जाए और जो बुलडोजर है उस बुलडोजर एक्शन को सरकार रोके।